नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आज के नए वीडियो में। दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं HP के वायर्ड कीबोर्ड की, जिसका नाम है HP 150 वायर्ड कीबोर्ड। देख सकते हैं हमारे सामने ये कीबोर्ड है। इसकी हम आज अनबॉक्सिंग करने वाले हैं और देखते हैं ये कीबोर्ड कैसा है। तो चलिए शुरू करते हैं। इसका ये सामने से बॉक्स ऐसा है, पैकेजिंग देख लीजिए। इसकी पैकेजिंग है। फ्रंट में हमें दिया हुआ है HP की ब्रांडिंग और इसका नाम लिखा हुआ है 150 वायर्ड कीबोर्ड। देखिए वायर्ड है, प्लग एंड प्ले है, सीधा आप अपने PC में प्लग कीजिए और ये रेडी टू यूज़ है। इसके सामने देखिए हमें कुछ डिटेल्स दे रखी है मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड और MRP दे रखे हैं, लगभग 1300 रुपये है। यहाँ पे हमें कुछ इसके फीचर्स, हाईलाइटेड फीचर्स दे रखे हैं कीबोर्ड के। चिकलेट स्टाइल कीबोर्ड, 12 शॉर्टकट कॉम्बोज, इजी सेटअप और EN कीबोर्ड लेआउट ये सामने दिया हुआ है। हमें साइड में देख लेते हैं, यहाँ पर हमें HP की ब्रांडिंग दी हुई है साइड में। बैक साइड देख लेते हैं, बैक साइड हमें क्या दिया है। बैक साइड भी हमें कुछ कीबोर्ड के बारे में हम कुछ फीचर्स बता रखे हैं। इस कीबोर्ड के बारे में बता रखा है हमें, दिस चिकलेट स्टाइल कीबोर्ड इज क्विक एंड कॉम्फी, 12 शॉर्टकट कॉम्बोज विद FN की, प्लग एंड प्ले, इजी टू सेटअप USB, HP स्टैंडर्ड 1 ईयर लिमिटेड वारंटी। इसकी 1 ईयर की वारंटी है। इसको ओपन कर लेते हैं और साथ साथ हम इसके बारे में कुछ बताते भी जाएंगे। इसको निकाल लेते हैं डब्बे में से। इसके अंदर क्या क्या आता है हमें, ये कुछ हमें बुकलेट्स मिलती है HP की, और ये हमें कुछ पेपर वर्क्स हैं। बॉक्स को हम साइड में रखते हैं। कुछ ऐसे पैकेज में आएगा अपन कीबोर्ड। ये वायर्ड कीबोर्ड है। चलिए इसका कवर हटा के हम चेक कर लेते हैं एक बार। ये कुछ इस तरीके से आएगा। इसमें हमें HP की ब्रांडिंग दी हुई है और यहाँ पे साइड में इंडिकेशन दे रखा है, LED लाइट्स दे रखी हैं हमें। यहाँ में ऊपर शॉर्टकट्स दे रखे हैं, शॉर्टकट कीज दे रखी हैं। इसके बैक साइड में हमें कुछ ऐसा मिलता है। नीचे ये साइड में साइड पैडेड स्टैंड हैं इसके। इसलिए हमें 1 साल की वारंटी मिलती है और इसकी जो प्राइस है, हमें मार्केट में जो प्राइस है इसकी 650 से 700 के बीच में। MRP इसकी देखिए लगभग 1300 रुपये, और मार्केट में अगर आप जाएंगे या फिर ऑनलाइन आप देखेंगे तो इसकी हमें मिलेगी 650 से 700 के बीच में। प्राइस ऊपर नीचे होता रहता है, तो उसका थोड़ा ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों आज ये था हमारा HP के कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों जल्दी आपसे मिलते हैं ऐसी एक नए वीडियो के साथ।